हेलो एवरीवन। इस वीडियो में मैं Realme C11 का अनबॉक्सिंग और रिव्यू करूंगा। साथ ही इसे हम कंपेयर करेंगे Poco C3 से, जो मैंने इससे पहले रिव्यू किया था। तो चलिए शुरू करते हैं। बॉक्स के अंदर हमें एक सिम इजेक्टर टूल मिलता है, ये हैंडसेट मिलता है, एक USB केबल मिलती है और एक 10 वॉट का चार्जर मिलता है। चलिए ये सब साइड में रखते हैं चीज़ें और फ़ोन को देखते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, फ़ोन की डिस्प्ले बहुत अच्छी दिख रही है। नीचे फ़ोन में स्पीकर दिए हुए हैं, चार्जिंग पोर्ट दिया हुआ है और डुअल माइक दिया हुआ है, और नीचे ही फ़ोन में हेडफोन जैक दिया हुआ है। साइड में पावर बटन दिया हुआ है, वॉल्यूम रॉकर्स दिए हुए हैं। फ्रंट में 5 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा है। लेफ्ट में सिम पोर्ट है, पीछे 2 कैमरा है। फ़ोन का फर्स्ट लुक बहुत अच्छा है और नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका कंप्लीट रिव्यू और Poco C3 के साथ इसका कंपैरिजन लेके आऊँगा। आप देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।